नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुभाष और आप लोगों का स्वागत है ऑल एजुकेशन में। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि लगभग 1 साल हो गया है पंचायत सेक्रेटरी का एग्ज़ाम दिए हुए। अभी तक कुछ भी पता नहीं चल रहा था कि क्या होगा, कब रिज़ल्ट आएगा, लेकिन आखिरकार आज मेरिट लिस्ट आ गया है। जिन जिन लोगों का टाइपिंग टेस्ट होगा उन लोगों का, उसके लिए यहाँ लिस्ट दिया गया है जिसमें आप अपना रोल नंबर डाल कर देख सकते हैं कि आपका नाम इसमें है कि नहीं है, आपका रोल नंबर इसमें है कि नहीं है। और इस पीडीएफ को आप डाउनलोड करना चाहेंगे तो आपको कुछ ज़्यादा करना नहीं होगा, सिर्फ डिस्क्रिप्शन में जाकर क्लिक करना है और आप पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे और अपने मोबाइल में देख पाएंगे कि आपका रोल नंबर इस पीडीएफ फाइल में है कि नहीं। देखिए क्या आया हुआ है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के विज्ञापन संख्या 1/2017 नियमित रिक्त तथा 2/2017 बैकलॉग रिक्त के आलोक में इंटरमीडिएट स्तर कंप्यूटर ज्ञान एवं कंप्यूटर में हिंदी टंकन अर्हता धारक पद हेतु संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2017 के तहत मुख्य परीक्षा दिनांक 21/1/2018 से लेकर 28/1/2018 तक तथा 4/2/2018 को आयोजित हुई थी। युक्त परीक्षा की नॉर्मलाइज्ड प्राप्तांक के आधार पर गठित मेधा सूची तथा विज्ञापन की संबंध विवरणिका की कंडिका 15(2) के आलोक में निम्नलिखित अनुक्रमांक रोल नंबर के अभ्यर्थियों को उनके विकल्प तथा अर्हता के अनुसार प्रथम चरण में कौशल परीक्षण तथा टंकन जांच परीक्षण, कंप्यूटर योग्यता एवं चालन परीक्षण, हिंदी टंकन एवं आशुलेखन परीक्षा हेतु अल्प सूचीबद्ध किया जाता है। अभ्यर्थियों को बढ़ते क्रम में अनुक्रमांक, इसमें आप अपना देखें, नाम नहीं, आप रोल नंबर अपना देखें और यदि आपको रोल नंबर मिलता है तो आप अगले स्टेज के लिए सिलेक्ट किए गए हैं। अब आपको टाइपिंग प्रैक्टिस करनी है, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप टाइपिंग प्रैक्टिस कीजिए और यदि आप पहले से कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। तो आज का वीडियो ही समाप्त करते हैं दोस्तों। जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें और दबाएं बेल के आइकन को, ताकि जब भी कोई मैं अपडेट लेकर आऊँ आपको मिले सबसे पहले। तो थैंक यू दोस्तों।